Hello everyone, welcome to the video lecture series of Emerging Domain in Electronics Engineering. The subject code is KEC201T and here we are in lecture number 15 of unit number 1. So in the previous lecture we have discussed the concept of photodiode. Ji haan, diode kis tarah se photodiode ki tarah kaam karta hai, wo humne dekha tha, kya advantage hai, disadvantage hai and application of photodiode. Now in the similar way, is lecture mein hum log baat karne wale hain regarding tunnel diode. Ji haan, tunnel diode kya hai, what is the basic principle behind this tunnel diode, what is the VI characteristic, advantage, disadvantage and applications of tunnel diode. To chaliye apna lecture start karte hain on tunnel diode. So tunnel diode kya hai? Tunnel diode is a PN junction diode that exhibit negative resistance between two values of forward voltage. जी हाँ, ये एक ऐसा special diode है जिसमें आप forward voltage अगर increase कर रहे हैं, so यहाँ पे current जो है वो decrease करता है, right? So that is the main property of your tunnel diode, कि it is a PN junction diode that exhibit negative resistance between two values of forward voltage. और ये जो दो values होती हैं जिनके बीच में हमें negative resistance मिलेगा, that two values are called peak point voltage and the valley point voltage. ये भी आप characteristic में देखेंगे, but the main definition of tunnel diode, अगर आपसे पूछा रहा है what is tunnel diode, तो tunnel diode is a special purpose diode that exhibit negative resistance between two values of forward voltage. इसी property को हम negative differential resistance, negative differential रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी बोलते हैं टनल डायोड की, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है. इसी का यूज बेसिकली किया जाता है. एंड दिस टनल डायोड इज आल्सो नोन एज इसाकी डायोड ऑन द नेम ऑफ इट्स इन्वेंटर, राइट? सो टनल डायोड क्या है आप लोगों ने देख लिया. नाउ अब बात करते हैं इसके आगे इसके मेनली ऑपरेशन की. सो ऑपरेशन ऑफ द टनल डायोड की अगर मैं बात करूं, तो ये जो हमें नेगेटिव रेजिस्टेंस मिलता है, ये डिपेंड करता है इसका tunneling effect pe, right? The operation of the tunnel diode depends on the operation that is called tunneling effect, aur isliye iska naam tunnel diode bhi diya gaya hai. Now what is this tunneling effect? So tunneling effect ki agar hum baat kare, to tunnel diode is basically a PN junction diode which has heavily doped of P type NN type semiconductor material. Ji humne doping padha tha. Doping ke andar hum kya karte hain, impurities ko add karte hain to form a P type NN type semiconductor. So humne pehle bhi ye word use kara hai ki heavily doping, hum zener mein bhi use karte hain, yahan pe bhi hai same cheez ki P aur N type are heavily doped. Due to this heavily doping cause a large number of majority charge carriers. यहाँ पे बहुत सारे number of majority charge carriers, चाहे आप holes की बात कीजिए in case of P type, electrons in case of N type, ये बहुत सारे होंगे, right? As a result the depletion layer is very narrow. Now अब क्या होता है, जब आप देखेंगे depletion layer का concept, हम लोगों ने देखा था कि when the P and N type are joined together, then there is a reason where यहाँ पे जो electrons और holes होते हैं वो आपस में recombine हो जाते हैं. P side पे केवल आपको दिखाई देगा net negative ions, यानी कि acceptor ions, और N type पे दिखाई देता है हमें net donor ions, right? But यहाँ पे क्योंकि doping बहुत ज़्यादा high है, तो ये जो यहाँ पे acceptor और donors ions होते हैं, that will be low as compared to the ordinary PN junction diode, क्योंकि majority charge carrier की value जो होती है, amount जो होता है, वो ज़्यादा होता है. So इस वजह से जो depletion layer है, उसकी width हमारी बहुत कम होती है, and you can say कि ये width इतनी कम होती है, और इसके outer portion में इतने ज़्यादा electrons and holes available हैं, कि वो इस region को cross करके P-type के holes N-type में पहुंच जाते हैं, N-type के electrons P-type में पहुंच जाते हैं with no applied voltage. This effect is basically called tunneling effect, right? So यहाँ पे depletion layer narrow होने की वजह से आपका movement जो होता है, जो electrons valence electron हैं, वो move कर सकते हैं from the valence band to the conduction band with no applied voltage. इसी effect को हम बोलते हैं tunneling effect, राइट? और इस इफेक्ट की वजह से यहाँ पे क्योंकि बहुत ज़्यादा आपकी ड्रिफ्टिंग हो रही है, इलेक्ट्रॉन मूवमेंट हो रहा है, होल्स मूवमेंट हो रहा है, तो इसकी वजह से हमें एक हायर करंट मिलता है विदाउट एनी अप्लाइड वोल्टेज. सो दैट्स वाई अगर हम इसकी कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बात करें, तो यहाँ पे विदाउट अप्लाइंग वोल्टेज, राइट, यहाँ पे आप देखेंगे दिस इज जीरो वोल्टेज एंड दिस इज 0.07. नाउ दिस इज कंसिडर 0.07, कन्फ्यूज मत होइएगा 0.7 से, दिस वोल्टेज इज 0.07, राइट? सो इतनी लोअर वोल्टेज जो कि एक नेग्लिजिबल वोल्टेज है, उस में आपका करंट जो है वो इतनी तेजी से इंक्रीज कर रहा है. किस वजह से? ड्यू टू दिस टनलिंग इफेक्ट, क्योंकि यहां पे आपके होल्स और इलेक्ट्रॉन जो डिप्लीशन लेयर है वो बहुत नैरो है, उसे क्रॉस कर सकते हैं, जिसकी वजह से यहां पे करंट फ्लो हो रहा है. अब क्या होगा, तो यहां पे अगर हम इसकी वर्किंग एक्सप्लेन करते हैं, तो वर्किंग के साथ साथ वीआई कर्व भी एक्सप्लेन होता है. तो वीआई कर्व में आप केस नंबर 1 एक्सप्लेन कर सकते हैं, व्हेन अ लो वोल्टेज और अ जीरो वोल्टेज इज अप्लाइड,
तो क्या होगा इस केस में, ड्यू टू द टनलिंग इफेक्ट हमारा जो डिप्लीशन रीजन है उसकी विड्थ बहुत कम है, जिस वजह से हमारे होल से इलेक्ट्रॉन अनदर रीजन में मूव कर सकते हैं, दैट्स व्हाई वी गॉट अ लार्जर करंट. नाउ वंस द वोल्टेज रीचेज टू दिस वैल्यू 0.07, जिसे मैंने क्या बोला था, जिसे मैंने बोला था पीक पॉइंट वोल्टेज. जी हाँ, वीपी इज कॉल्ड पीक पॉइंट वोल्टेज. तो जब पीक पॉइंट वोल्टेज पे आपकी वोल्टेज इक्वल हो जाती है उस पॉइंट पे, नाउ दिस टनलिंग एक्शन स्टार्ट्स डिक्रीजिंग. अब टनलिंग इफेक्ट की वजह से करंट इंक्रीज नहीं करता, नाउ आपका टनलिंग कंप्लीट हो चुका है, मतलब आपके मोस्ट ऑफ द इलेक्ट्रॉन एंड होल्स रिकम्बाइन हो चुके हैं, तो यहाँ पे टनलिंग एक्शन डिक्रीज करना शुरू कर जाता है. सो अब अगर मैं यहाँ पे वोल्टेज बढ़ा भी रहा हूँ, राइट, मैं वोल्टेज को इंक्रीज कर रहा हूँ, बट यहाँ पे करंट आपका डिक्रीज कर रहा है बिकॉज अब आपका टनलिंग एक्शन डिक्रीज हो रहा है इस मोमेंट पे, राइट. तो दैट इज द रीजन जहां पे हमें इंक्रीमेंट ऑफ वोल्टेज के साथ डिक्रीमेंट ऑफ करंट मिलता है, दिस पर्टिकुलर रीजन इज कॉल्ड नेगेटिव रेजिस्टेंस रीजन, द मेन प्रॉपर्टी ऑफ टनल डायोड. And once the voltage reaches to 0.7 volt, यानी कि normal diode, जिसमें हम बोलते हैं knee voltage 0.7 volt होती है silicon के लिए, so जैसे ही आपकी voltage यानी valley point voltage पे पहुंचते हैं, this is equal to 0.7 volt, after that the current will starts increasing. राइट तो इस पर्टिकुलर पॉइंट के बाद ये टनल डायोड आपका नॉर्मल डायोड की तरह काम करता है कि जैसे जैसे आप वोल्टेज इंक्रीज करोगे करंट इंक्रीज करेगा बाय द सेम डायोड करंट इक्वेशन. बट जो उसका पहले वाला पोर्शन है कि ड्यू टू टनलिंग इफेक्ट, ड्यू टू हैवी डोपिंग डिप्लीशन लेयर विथ आपकी बहुत कम है, जिस वजह से हमारे इलेक्ट्रॉन्स होल्स एक दूसरे रीजन में मूव कर सकते हैं, रिकम्बाइन हो सकते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको हायर करंट मिलता है अप टू दिस पीक पॉइंट, दिस इज कॉल्ड द पीक पॉइंट करंट. राइट और आफ्टर दैट आप इंक्रीज करते हो वोल्टेज, नाउ टनलिंग इफेक्ट डिक्रीज कर रहा है, तो टनलिंग इफेक्ट डिक्रीज करते करते एक लोअर करंट वैल्यू तक आपको पहुंचाएगा, दिस इज कॉल्ड द वैली पॉइंट करंट. राइट सो दिस इज द मेन प्रॉपर्टी ऑफ टनल डायोड, जहां पे आपका फॉरवर्ड वोल्टेज इंक्रीज करने से आपका करंट डिक्रीज करता है. नेक्स्ट द सिंबल ऑफ द टनल डायोड यूज इज दिस, दिस इज द सिंबल. यहाँ पे अगर आप देखोगे डायोड के आगे हमने जेनर पढ़ा था तो जेनर ये था, राइट. बट यहाँ पे टनल डायोड में क्या किया, टनल डायोड में दोनों ही जो पिन्स हैं वो एक ही डायरेक्शन में हैं, लाइक दिस. तो दिस इज द सिंबल यूज फॉर टनल डायोड. राइट नेक्स्ट हमने ऑपरेशन देख लिया, वी आई कैरेक्टरिस्टिक देख ली, वर्किंग एक्सप्लेन करने के लिए आ रही, तो इसी वी आई कर्व से आप वर्किंग एक्सप्लेन कर सकते हो इन थ्री पार्ट्स, व्हेन द वोल्टेज इज लेस देन पीक पॉइंट, व्हेन द वोल्टेज इज ग्रेटर देन पीक पॉइंट बट लेस देन वैली पॉइंट, एंड व्हेन द वोल्टेज इज ग्रेटर देन वैली पॉइंट. तो तीनों इंपैक्ट में आप इसका वर्किंग एक्सप्लेन कर सकते हो. नाउ अब अगर मैं बात करूं इसके आगे, सो यहाँ पे आपको लिखने के लिए आ सकता है व्हाट आर द एडवांटेज डिसएडवांटेज. तो जैसे कि हमने प्रीवियस डायोड्स में भी कवर अप किया है, तो दीज आर द एडवांटेज, लाइक लो कॉस्ट है, कंज्यूम लेस पावर है, स्मॉल नॉइज जनरेट करता है, एंड द मेन थिंग इज पीक पॉइंट वोल्टेज एंड करंट्स आर नॉट डिपेंडेंट ऑन द टेम्परेचर. ये जो वैल्यूज हैं जिस पॉइंट से जाके आपका टनलिंग एक्शन डिक्रीज होना स्टार्ट होता है, ये वैल्यू आपकी टेम्परेचर डिपेंडेंट नहीं है. तो दीज आर सम ऑफ द एडवांटेज ऑफ ए टनल डायोड. सिमिलरली दे आर डिसएडवांटेज ऑल्सो, व्हाट इज दैट, नो आइसोलेशन बिटवीन इनपुट एंड आउटपुट. यहाँ पे कोई आइसोलेशन नहीं है, मतलब इनपुट और आउटपुट दोनों कंबाइंड से हैं, एंड लो आउटपुट वोल्टेज स्विंग, हेंस एम्पलीफिकेशन इज रिक्वायर्ड. तो यहाँ पे आउटपुट वोल्टेज जो है बहुत कम वेरी कर रहा है, तो एम्पलीफिकेशन तो रिक्वायर्ड रहेगा ही रहेगा. नेक्स्ट अगर मैं बात करूं इसकी एप्लीकेशंस की, तो टनल डायोड एज एन ऑक्सीलेटर यूज होता है, जिसे आप आगे चल के अपने आगे ईयर्स में पढ़ेंगे. इफ यू आर बिलोंग्स टू द इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, तो आप बहुत डिटेल में इस टॉपिक को बेसिकली ये सारे डायोड जो हैं ये आप बहुत डिटेल में आगे पढ़ेंगे. टनल डायोड बहुत आगे तक यूज होता है. राइट सो दिस इज ऑल अबाउट द इंट्रोडक्शन ऑफ टनल डायोड, कि टनल डायोड क्या है, व्हाट इज द मेन रीजन बिहाइंड द नेगेटिव डिफरेंशियल रीजन, नेगेटिव रेजिस्टेंस रीजन क्यों जनरेट होता है. इस पे बहुत बार ये क्वेश्चन प्रोड्यूस होता है कि व्हाई इन टनल डायोड वी गॉट द नेगेटिव रेजिस्टेंस रीजन, या व्हाई इन टनल डायोड विद द इंक्रीज ऑफ फॉरवर्ड वोल्टेज द करंट स्टार्ट डिक्रीजिंग, व्हाट इज कॉल्ड द टनलिंग इफेक्ट. राइट सो ये एक ही टॉपिक है जिसपे डिफरेंट टाइप से क्वेश्चन पुटअप होते हैं. सो दिस इज द मेन इंपॉर्टेंट ऑफ योर टनल डायोड. अब नेक्स्ट लेक्चर में जो मैं नेक्स्ट डायोड की बात करूंगा, दैट इज कॉल्ड वेरेक्टर डायोड. जी हाँ, लास्ट ईयर पेपर में पूछा भी गया था एज इट इज. तो जैसे अभी तक हमने सारे डायोड्स देखे हैं, सिंपल वर्किंग, किस तरह से उसे ऑपरेट किया जाता है, वही सब हम देखेंगे अबाउट वेरेक्टर डायोड. तो बने रहिए मेरे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में. थैंक यू.